बल्कि बस इतना समझ सकते हैं कि दो प्यार करने वालों के बीच एक तरफा एक संवाद है। दरअसल जब दो एक लड़का और एक लड़की प्रेम करते हैं उसमें लड़का या लड़की का शादी हो जाता है। कब हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ? और होली जैसा त्यौहार आता है और जब याद आती है कि पहले कैसे होली मनाए थे, तो उसी याद में मैंने चार लाइन लिखी है। दरअसल एक लाइन इंटरनेट पर कहीं पढ़ा था और उसी से चुराया हुआ पूरा लाइन है, उनका पहला लिखा हुआ है। माता जी सब आपका है ना? हाँ, सारे लोग बुलाए गए हैं, सारे लोग बुलाए गए हैं। कितने जल्दी जल्दी वक्त के पन्ने पलट रहे हैं, कितने जल्दी जल्दी वक्त के पन्ने पलट रहे हैं, बसंत की आखिरी चौखट पर बेसुमार रंग दस्तक दे रहे हैं। सतरंगी चुनर ओढ़ देखो फिर होली आई है, इसके साथ वो पुरानी याद फिर ताजा हो आई है। जो हमने तुमने साथ मिलकर बिताई है, मेन रोड के कैपिटल हिल के सीसीडी की सीढ़ियों की वो शाम, देखा था आपको मैन रोड के कैपिटल हिल के सीसीटी की सीढ़ियों की वो शाम, जहां दोनों ने पहली बार एक दूसरे को गुलाल लगाया था। अरे गजब गजब। और शहर की गलियों में अपनी चुनर को रंगा था मेरे नाम, पहली बार ही दोनों एक दूसरों के रंग में रंगे थे, रंगों से ज्यादा एक दूसरों के प्यार में सजे थे। मैं श्याम से गुलाबी और तुम शर्म से हुई थी लाल, इस होली में एहसासों में जाने क्या क्या किया कमाल, लेकिन फिर भी इतने के बाद भी हमारा मन कहाँ भरा था, कभी जुदाई के ख्याल तो थोड़ा दुनिया से डरा था, ये डर एक दिन हकीकत बन गई, मैं वहीं खड़ा रहा और तुम चली गई। ये रंग ये गुलाब ये शहर की गलियां आज भी तुम्हें बुलाते हैं, मैं टूट ना जाऊं इसलिए सामने से मुस्कुराते हैं। चलो ना एक बार फिर ये दूरियां कम करते हैं, चलो ना एक बार फिर ये दूरियां कम करते हैं, उसी प्यार की सीढ़ियों पर चढ़ते हैं। मुझे पता है तुम अब इन सीढ़ियों से चढ़ते आगे बढ़ चुकी हो, किसी नए रंगों के रिश्ते में बंध चुकी हो, फिर भी अगर इस होली मेरी तरह तुझे भी मेरी याद आ रही हो, एक टीका गुलाल का अपने माथे पर लगा लेना, आईने के सामने खड़े होकर मेरे साथ होली मना लेना। होली के रंग है बहारों की मस्ती, तेरा मुस्कुराना